बहुत ज़्यादा प्ले है यार इसमें, देखो इसके बुश भी चेंज करने पड़ेंगे, स्टार्ट भी। बुश भी फटे हुए हैं, सारे बुश फटे हुए हैं। ये गरारी निकाल दी है, ये इसका लाक है, ये इसके ड्रम बुश हैं, इसका ये घाटा लगेगा अभी, ये वाला घाटा, ठीक है, टूटा हुआ है, देख ले, ये वाला घाटा लगेगा, ये वाला। इसमें प्ले चेक कर, इसके अंदर ये देख कितना खोल गया, ये देखियो, देख रहे हैं कितनी प्ले है इसमें। ये प्ले ख़त्म करनी है, गरारी सेट होके हो जाएगा। ये अब घाटा लगा के ना उधर वीडियो बना के फिर तुझे बताऊँगा, सही है। दे पिचकस, ये देख बुश इसके चेक कर, बुश उसके फटे हुए हैं, देख ले, ठीक है, ये देख, ठीक है, चारों फटे हुए हैं बुश। जिस तरह 70 में ड्रम रबड़े होती हैं तो 125 में ड्रम बुश होते हैं, ठीक है, ये देख ले, पूरे को फटे हुए हैं, ये देख रहे हैं। ये निकाल के ना नए डालने पड़ेंगे।